दोस्तों, ये वीवो का Y1S है और मैं आपको इसमें चार्जिंग पिन चेंज करना बताऊंगा कि आप किस तरीके की चार्जिंग पिन चेंज कर सकते हो। और मेरा चैनल नया है ये, और मेरे चैनल को सब्सक्राइबर करना ना भूले यार। फेसबुक लिंक भी है और यूट्यूब लिंक भी है। तो मैं आपको आज इसकी पिन वगैरह चेंज करके बताऊंगा किस तरीके से आप इसकी पिन चेंज कर सकते हो। दोस्तों, ध्यान से खोलना। आपको इसके नीचे जो ये जो पत्ता देख रहे हो ना आप डिस्प्ले का, तो थोड़ा ध्यान से खोलना। कभी भी आप हो सकता है जल्दबाजी में खींच सकता है। हमेशा जब अगर आप S1 खोलते हो आएगा, तो हमेशा इस पत्ते का ध्यान रखना। ये डिस्प्ले का पत्ता है, हो सकता है आपसे कट जाए, आप गलती से भूल जाए, तो हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। अब हम इसकी पीसीबी निकालते हैं। इसमें एक सेंसर का पत्ता है, फिंगर का। ये चार्जिंग सप्लाई का और डिस्प्ले का सारी इसमें आती है। और ये जो एक ये लगा हुआ है, ये फिंगर का है। ये दोनों फिंगर के हैं, ठीक है। ये दोनों हटाने के बाद आराम से हटाइएगा, ये मेन, ठीक है। अब इसके बाद आपको ये पीसीबी निकालनी है, तो आप पीसीबी आराम से ऊंची करिएगा, ठीक है। और ये फ्रेम भी मैं खोल लेता हूँ पूरा। ये पूरा फ्रेम खोल लिया, ठीक है। ये नेटवर्क आप नेटवर्क नेटवर्क तार भी मैंने हटा दिया। ये नेटवर्क वगैरह का तार भी हटा दिया मैंने। और अब इसके बाद आपको थोड़ा सा हीट मार के और इसके पत्ते को छुड़ाना है। तो ये काम हम एसएमडी से करेंगे। एसएमडी से हल्की हल्की सी गरमाहट देके इसको पत्ते को ऊंचा करना है। ज़्यादा हीट देने से पत्ता ख़राब हो सकता है, तो आप कृपया ध्यान रखिए इस चीज़ का। ठीक है, ये पत्ता ऊंचा करने के बाद आप किसी भी निकाल सकते हैं इसको प्याज से। ये देखिएगा, ये पीसीबी है। और इसके अंदर जो ये आपको बता दूं, चार्जिंग कनेक्टर ओरिजिनल लगा हुआ है, लेकिन कस्टमर को ये चार्जिंग शो करता है लेकिन करता नहीं। हो सकता है अंदर से इसके कार्बन वगैरह आ चुका है, लेकिन फिर भी हम इसको चेंज करेंगे, ठीक है। एसएमडी से हम इसको बाहर रिमूव करेंगे। बड़ी प्यार से निकल जाती है, कुछ ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एसएमडी का काम ख़त्म। अब आप आ जाइए टेस्ट पे। दोस्तों देखो, मेरा डालने का तरीका कुछ अलग है। और मैं जो पिन डालता हूँ अपने हिसाब से डालता हूँ। आप किस तरीके से डालते हो या किस तरीके से नहीं डालते हो, ये आपके ऊपर है। मैं पहले पेस्ट लगाता हूँ अच्छी तरह से इस पर, ठीक है। उसके बाद मेरे पास ये 65 वाट का आयरन है, बहुत ख़तरनाक आयरन है। इसकी मदद से मैं पहले सारा पेस्ट साफ़ करता हूँ। और ये शील्ड वायर है, आप देख सकते हैं शील्ड वायर है, ठीक है। ये आयरन इतना तेज है कि क्या बताऊँ मैं आपको यार।
अभी तक मेरी काम करने वाले टाइम तक मैंने अभी तक ऐसा आयरन नहीं देखा जो इतना खतरनाक होता है। ये मैं शील्ड वायर से ही छेद को ओपन करता हूँ और एक बार में साफ हो जाते हैं, क्लीन हो जाते हैं बिल्कुल, और पिन आराम से बैठ जाती है इसमें। बाबा टूल्स का है, ये ऑनलाइन मंगाया था मैंने, बहुत अच्छा शील्ड वायर है। इसके पहले मार्केट से लिया तो बहुत बेकार आया था। आप देख सकते हो कि ये देखिए कितने साफ तरीके से मैंने छेद रिमूव कर दिए। और इस जो पेस्ट लगाओ ब्लू, वो भी मैं साफ करूँगा। ठीक है दोस्तों, ये सेम पिनें दोनों एक जैसी पिनें मिल चुकी है। ठीक है, अब आगे का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। बहुत से भाई ध्यान नहीं देते इस चीज़ को, लेकिन मैं तो आपको क्लियरिटी में बताऊँगा किस तरीके से आपको इसको लगाना है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट उठाई और लगा दी। सबसे पहले इसके जो पॉइंट है उनमें पेस्ट लगाओ। ठीक है, पेस्ट लगाने के बाद बारीक आयरन से आप इसको ये सोल्डिंग करोगे। ठीक है, रिसोल्डिंग करने के बाद आपको इसको पीसीबी में बिठाना है। ये आपको पीसीबी में बिठा के अब आपको क्या करना है, पहले सबसे पहले पीछे के जो पॉइंट है उनको सोल्डिंग करके आप मजबूत करिए, क्योंकि उन्हीं की वजह से ये पिन ठहरती है। अगर वो मजबूत नहीं होंगे तो कस्टमर जब चार्जिंग पिन लगाता है तो वो निकल के भग जाती है। तो आप ऐसी गलती करते भी ना करें। पहले कहते हैं कि जब नीम मकान बनाते हैं तो सबसे पहले नीम में खुदती है, नीम की भरपाई होती है सबसे पहले, और जब मकान मजबूत होता है। तो उसी तरह ये भी अपनी एक नीम ही है मोबाइल की, जो चारों पिनें होती है। ठीक है, ये पीछे से तो मैंने इसको मजबूत कर दिया, और थोड़ा और मजबूत करने के लिए मेरे को इसको दबा के रखना पड़ेगा। ठीक है, अब वापस यही काम ऊपर भी करना है, क्योंकि नीचे का तो हो गया, नीचे का भी करना है। ठीक है, इसके बाद आपको ये पिन रिसोल्ड करनी है, इसमें ऊपर पेस्ट लगा लीजिए आप।
हाँ, और एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं इसकी मदद लेता हूँ हर पिन लगाने में, क्योंकि इस चीज़ से मुझे जो पॉइंट है इसके कंपोनेंट सब साथ दिख जाते, कहीं एक दो टच नहीं हो जाते, तो मैं इसी से सोल्डिंग करता हूँ उसको। और आप भी चाहे तो इसी से कराइएगा, क्योंकि इससे क्या है, सोल्डिंग करते वक्त एक एक चीज़ बारीकी से नज़र आती है। यार देखो हमारे तो आगे कमज़ोर हो चुकी है, तो हमें तो ये यूज करना ही पड़ता है। हालांकि ये पिन लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी यार तरीका तरीका होता है, और जो चीज़ तरीके से लगती है उसका कोई तोड़ नहीं है। आजकल के काम करने वाले 10 15 20 दिन काम किया और दुकान लगा के बैठ जाते हैं। ये कंडीशन है भाई साहब, एक पिन उनसे ढंग से नहीं लग सकती। इस तरीके से पिन लगाते हैं, बस पूछो मत तो साली। यार हमने भी काम किया है यार। देखिए भाई साहब, एक एक सोल्डिंग पक्का करना पड़ता है जब जाके पिन लगती है। अभी तो मैं स्कोर पक्का करूँगा, क्योंकि जो ये टांगे होती है ये मेरे 65 वाट के आयरन से ही करता हूँ मैं, क्योंकि इससे सोल्डिंग अच्छी तरह से पकड़ हो जाती है और फैल जाती है चारों तरफ। लीजिए भाई साहब, ये पक्का हो गया काम। अब कुछ नहीं करना, लगाना है बस। दोस्तों, वैसे तो मैं अनलॉकिंग का काम करता हूँ, लेकिन काम धंधे है नहीं अभी फ़िलहाल तौर पे, तो फ्री बैठे हैं। काम ऐसे ही है, इन्हें भी लगानी पड़ेगी यार, काम तो सभी करना पड़ता है। देखो कोई नहीं कहता यार मैं तो ये काम करता हूँ, भैया वक्त ख़राब आता है तो सब करना पड़ता है। मार्केट की हालत ऐसी हो रही है भाई साहब, क्या बताऊँ आपको यार। जब मैं वीडियो दिन भर से ये आज पिन डाली है बस, सुबह से बस 150 रुपये का काम होता है। सुबह से एक अनलॉक का फ़ोन नहीं आया, तो वक्त आता है यार, हर टाइम पे सब वक्त भी आता है जब काम नहीं होता। सब जगह काम धंधे ठप हो जाते हैं, अपने क्या सबके होते हैं। ये तो है नहीं कि मौसम 12 महीने एक जैसा होता है। अपन अंग्रेज तो है ही नहीं साले, जो अंग्रेज बाप दादाओं की दौलत छोड़ के चले गए। ठीक है, बिल्कुल मैंने पैक कर। किसी भाई के काम आएगा, कोई गलती कर रहा हो तो इस चीज़ को देख के वो अच्छा भी कर सकता है। ऐसा नहीं कि यार मैंने यूँ बना दिया वीडियो, लेकिन एक तरीका होता है लगाने का कि यार किस तरीके से अपन साफ़ सुथरी पिन लगा सकते हैं। ये नहीं कि चमार-चप काम कर, सॉरी, ऐसा नहीं कि हम ऐसा गंदा काम करके दे रहे हैं इस चीज़ को। ठीक है दोस्तों, ये सेट मैंने कंप्लीट कर चुका है, और आप भी इसी तरीके से पिन लगाइएगा बिल्कुल। ठीक है, और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।